3, 2, 1 एंड रोलिंग। हाय गाइस, मेरा नाम है मोहसिन। वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज कुछ डिफरेंट है ना। एक्चुअली मैं शूट कर रहा हूँ मेरे DJI ऑस्मो से, और एक नया इन्वेस्टमेंट है ये गिम्बल स्टेबलाइजेशन के लिए। देखते हैं कैसा जाता है कैसा नहीं। फ़िलहाल तो अच्छा लग रहा है, और ये बियर्ड लुक ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली है, बट इसके साथ साथ मुझे थोड़े से आ रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, उसका भी इलाज है हमारे पास। पहले मेरा ये लुक कंप्लीट होने दो, उसके बाद इसका इलाज कर दें। तो आज हम लोग जा रहे हैं दोहा कॉर्निश। बहुत ब्यूटीफुल जगह है, चलो दिखाता हूँ। तो नीचे आ गया हूँ मैं, और अब जा रहा हूँ मेट्रो की तरफ, और मेट्रो जाकर फिर मैं वहाँ से कॉर्निश जाऊँगा। मैं वैसे टैक्सी ले सकता था, बट अगेन द सेम थिंग, मुझे टैक्सी नहीं चाहिए। मुझे लोकल ट्रैवल करना ज़्यादा पसंद है। और हाँ, मुझे एक चीज़ पूछना थी, ये मास्क चीप लगता है क्या, या मुझे कोई अच्छे मास्क में इन्वेस्ट करना चाहिए? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि मास्क में इन्वेस्ट करना चाहिए कि दिस इज़ ओके। बिकॉज मुझे थोड़े से लोगों ने बोला है कि भाई इन्वेस्ट इन अ नाइस मास्क, बट मुझे ऐसा लगता है यार ये बेटर है, क्योंकि एक बार पहनो उतारो फेंक दो। बट फिर भी इफ़ यू गाइज वांट, अपने पास बहुत सारे अलग अलग जगह है जहाँ अच्छे अच्छे मास्क मिलते हैं। मोस्टली मैं शायद से एडिडास का लूँगा अगर लिया तो, बट मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। तो चलते हैं। आ गए ट्रेन स्टेशन से बाहर, और दिस इज़ द फर्स्ट टाइम मैं मेट्रो से कॉर्निश जा रहा हूँ। और ये सब देखा मैंने, बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है यार। एक्चुअली बहुत अच्छा लग रहा है। तो वॉक करते हुए कॉर्निश की तरफ, बी रोल ड्रम।
कॉर्निश दैट्स, और यहाँ थोड़ी हवा आ रही है और इट्स वेरी ब्यूटीफुल। और ये जो वॉल पे इन्होंने टाइल वर्क किया है वो यहाँ की हिस्ट्री रिप्रेजेंट करता है। उसमें आपने देखा होगा स्पाइसेस, फैमिली ट्रैवल कर रही है यहाँ से वहाँ, बीचेस देखे होंगे और इट्स वेरी ब्यूटीफुल आउट ओवर हियर। और ये सब इनकी टॉल बिल्डिंग्स हैं दोहा की, और वन ऑफ इट इज़ दिस वन इज़ कॉन्डम टावर जो वर्ल्ड फेमस है, और ये रात में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है। तो अब हम लोग थोड़ा करीब से चलते हैं और देखते हैं उस तरफ कि मैं आगे आपको और क्या दिखा सकता हूँ। लोग यहाँ पर फ़िशिंग करने भी आते हैं क्योंकि एक फ़िशिंग स्पॉट भी है, तो हमने पकड़ ली है मच्छी। फैमिलीज बैठी हैं और हवा बहुत चल रही है यार। कॉफ़ी, बूस्ट, चिप्स, क्या क्या बेच रहे हैं, और ये मुझे बॉम्बे की याद दिलाती है। अगर आप लोग बॉम्बे से और नरीमन पॉइंट जा चुके हो तो रिलेट करोगे इस चीज़ को। यहाँ एक रेस्टोरेंट है, उसका नाम है बलहम्बर, और उसके बाहर ही इन्होंने एक ऑरिक्स खड़ा करा है। एक्चुअली ऑरिक्स कतार का नेशनल एनिमल है और इसकी लोग बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, और आई थिंक सो ये स्पीशीज़ एंडेंजर होने वाली थी, बट कतार इन्वेस्टेड अलॉट इन देम और उन्हें बचा लिया। सो हर जगह आपको ऑरिक्स दिखेगा, यहाँ तक कि यहाँ की एयरलाइन का लोगो भी ऑरिक्स है, और दे लव ऑरिक्स। जैसे हमारे इंडिया में पीकॉक है, आई थिंक सो पीकॉक है, और थोड़ा सा वीक हूँ जीके में यार, बट इट्स ओके, ह्यूमन एरर। पढ़ लेंगे इसके बारे में भी ज़रूरत पड़ेगी तो। वैसे ही यहाँ का फ़िलहाल मेरे बोलने का मकसद ये था, ऑरिक्स है सब कुछ। तो यहाँ पर पब्लिक बोट में बैठ के भी ट्रैवल करती है। जैसे पता है गेटवे ऑफ इंडिया पे कैसे बोट में बैठ के सब जगह घूमते हैं, वैसे यहाँ पर इन लोग बोट में लेके घुमाते हैं सब जगह। और वालेकुम अस्सलाम। यहाँ फैमिलीज़ बहुत आती हैं और मेरे सामने बहुत सारी फैमिलीज़ बैठी है, तो बहुत ब्यूटीफुल है यार ये जगह। सच्ची में आना चाहिए, मैं तो आऊँगा। एक्चुअली आता ही हूँ मैं दोस्तों के साथ, कभी शाम में कभी रात में, और रात में स्पेशली जब ये सब लाइट जल जाती है भाई, बहुत प्यारा व्यू है। मैं कोशिश करूँगा उसको कैप्चर करने का और इस वीडियो में ऐड करने का। तो देखते हैं अब आगे और क्या दिखा सकता हूँ मैं।
पर जा रहा हूँ और दिखाता हूँ कैसा लगता है। सो दिस इज़ कॉर्निश और ये एक्चुअली एक जगह है जहाँ पर लोग जॉगिंग करने आते हैं और साइकिलिंग करने आते हैं, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने आते हैं। बहुत ब्यूटीफुल है, आओगे ज़रूर आना। और ऐसे ही फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए मैंने एक और जगह पर व्लॉग बनाया था और उसका नाम था एस्पायर पार्क। मैं उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगा, तो आप लोग वो भी जाकर देखो कैसा है कैसा नहीं है। अब यहाँ लाइट जा रही है, अभी सूरज नीचे जा रहा है, ब्लॉक करके फ़ायदा नहीं है। बट जो मैंने बोट पे अभी घूमा भाई, मज़ा आ गया कसम से। आओगे बोट पे घूमना। और पता है, अगर आप लोग कपल हो तो अपना खाना बाहर से लाकर बोट प्राइवेटली बुक कर पानी के बीच में जाकर और समझ जाओ फिर तो वैसा कुछ नहीं, मतलब खा पी सकते हो, टाइम स्पेंड कर सकते हो एक दूसरे के साथ में। तो लाइक दिस वीडियो, कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। बार बोल के थक गया हूँ मैं, बट अभी भी 50% लोग वीडियो देख रहे हैं बट सब्सक्राइब का बटन नहीं दबा रहे हैं। तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब द चैनल एंड थैंक यू एवरीबॉडी जो भी सब्सक्राइब कर रहे हैं चैनल को, लाइक कर रहे हैं और देख रहे हैं वीडियो को। आई लव यू ऑल, थैंक यू सो मच। रुको ज़रा, कहाँ जा रहे हो? पता है मैंने वीडियो के स्टार्ट में बोला था कि मैं एक रात का शॉट कैप्चर करने की कोशिश करूँगा जिसमें वो सारी लाइट्स दिखेंगी। हियर इट इज़।